ओए ओए, गाड़ी मारने चल रहा है? नहीं, मेरे मालिक मुझे घुमाते हैं ब्लडी स्ट्रीट डॉग्स। पालतू कहीं का। हम तो अपनी मर्जी से घूमते हैं, अपनी मर्जी का खाते हैं। किसी भी डस्टबिन में मुंह मारने को खाना कहते हो? मैं पैक डिग्री खाता हूँ। पेट डिग्री। एक बार मुझे चोट लगी थी, मेरे मालिक को मुझसे ज्यादा दर्द हुआ था, फौरन डॉक्टर के पास ले गया था पट्टी करवाने। पट्टी। अबे चोमू, ऐसी चोटें तो हम चाट चाट के सही कर ले। अबे तुझे सूसू भी तेरा मालिक कराने ले जाता है, हमें तो जहां खंबा दिखा, टायर दिखा, वहीं मूत देते हैं। बेशरम स्ट्रीट डॉग्स। मैं घूमने भी गाड़ियों में जाता हूँ और एजुकेटेड लोगों के बीच में रहता हूँ, तुम्हारी तरह आवारा नहीं घूमता। अबे भौंकता तो तू भी भाव भाव है ना, कौन सा इंग्लिश में भौंकता है?